हेलो एवरीवन, टुडे न्यू नोटिस चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। हम आपके बीच एक नई अपडेट लेकर फिर हाजिर हो चुके हैं, जो उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से आई है। उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन ने एक नया नोटिस जारी किया है। दोस्तों, उस नोटिफिकेशन की तरफ चलने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि हमारे द्वारा टुडे न्यू नोटिस के नाम से एक चैनल बनाया गया है, जिसके ऊपर हर रोज़ 2 या 3 वीडियो जॉब से संबंधित डाली जाती हैं। अगर सरकारी नौकरी संबंधित आपको कोई भी वीडियो चाहिए तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल पर आपको हर रोज़ सबसे पहले और सबसे सटीक जानकारी दी जाती है। अगर कोई नोटिस आता है तो उस नोटिफिकेशन का आपको प्रूफ भी दिखाया जाता है कि साइट पे कहाँ आया है, किस तरह का नोटिस है। तो उस नोटिफिकेशन का प्रूफ के साथ साथ आपको बताया जाता है कि ये नोटिस कहाँ पर आया है। तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें ताकि और बेल आइकन को जरूर दबा लें ताकि आने वाली हर वीडियो की अपडेट आप तक पहुँच सके। चलो हम उस नोटिफिकेशन की तरफ चलते हैं जो उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से आया है। सिंपली आपको यहाँ पर सरकारी रिजल्ट की साइट को ओपन करना है। सरकारी रिजल्ट की साइट को ओपन करने के बाद आप एडमिट कार्ड के सेक्शन में देखते हैं कि यहाँ पर यूपीएसएससी जूनियर असिस्टेंट 2016 टाइपिंग टेस्ट एडमिट कार्ड आ चुके हैं। इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप देखते हैं कि ये जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट थी 10+2 बेस पे। इसके एडमिट कार्ड आ चुके हैं। इसके एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने के लिए आपको इसके टाइपिंग टेस्ट के एडमिट कार्ड हैं। जिन बच्चों का रिटर्न एग्जाम क्लियर हो चुका है ना, उनके एडमिट कार्ड टाइपिंग के लिए आ चुके हैं। आपको सिंपली अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए क्लिक हियर पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस साइट को आप डेस्कटॉप मोड पे ले जाएं ताकि ये अच्छी तरह खुल जाए और अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लें। उसके बाद आप देखते हैं कि आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर एंटर करना है यहाँ पर। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ, फिर जेंडर। इसके अंदर आपको डेट ऑफ बर्थ भरनी, फिर जेंडर भरना है और सिंपली जेंडर आप मेल हैं या फीमेल जो भी हैं भर सकते हैं। उसके बाद आप डाउनलोड कैप्चा पर इंटर करके डाउनलोड एडमिट कार्ड पर क्लिक कर लें। यहाँ से अपना डाउनलोड एडमिट कार्ड कर सकते हैं टाइपिंग टेस्ट के लिए। और जिन जिन कैंडिडेट का टाइपिंग टेस्ट के लिए एडमिट कार्ड आया है उनको मेरी तरफ से बधाई। अपनी तैयारी को जारी रखें ताकि आपका एग्ज़ाम क्लियर हो सके। यह वीडियो यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। परमात्मा आपको खुश रखे।